मैंगो सीज़न इज़ हियर, सो अचार तो सबके घर में बन रही होगी। तो देख लेते हैं एक इजी रेसिपी अचार। इसके लिए आम को छील कर लंबा लंबा काट लेंगे, फिर अच्छे से वॉश करके उसको सन ड्राई करना है, अलग अलग करके अच्छे से धूप में, तेज़ धूप में सुखा लेंगे ताकि वो इस तरह से सूख जाए। अगर आप बहुत मेहनती हैं और आपके बाजुओं में दम है तो इस तरह से कूटनी में डाल के कूट लें, क्योंकि भाई इसमें बहुत मेहनत लगी थी। और अगर आप आलसी हो तो चुपचाप से एक ग्रेटर लो और ग्रेट कर लो। आम के साथ साथ लहसुन और अदरक को भी कूटना है, और कोई गड़बड़ मत करना, नहीं तो मम्मी तुम्हें भी कूट देंगी। मसाले में डाले गए हैं नमक, हल्दी, मिर्च, धनिया पाउडर। सरसों को ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर बना करके डालना है, फिर डालना है जीरा पाउडर, फिर अजवाइन को रोस्ट करके, फिर थोड़ी सी कलौंजी। इसके बाद सरसों तेल को गर्म करके फिर ठंडा करके तब इसमें डालेंगे। या सो मच वर्क ना, तो क्या हुआ, मेहनत करो, अचार भी तो तुम ही लोग खाओगे। और हाँ, तेल एक ही बार में मत डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना। 2 दिन तक तेज धूप में सूखने के बाद अचार हमारा खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और हाँ, लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। बाय।